अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सवर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिजनेस। mazda 3500 पेश खिदमत है जी। गाड़ी की रजिस्ट्रेशन लाहौर की और गाड़ी मौजूद है फैसलाबाद में। 1980 का मॉडल है जी। और रूटिंग पासिंग टोकन क्लियर है। तो 16 फुट फ्रेम है। गाड़ी की नहायत अच्छी है जी, साफ़ सुथरी कंडीशन है, बॉडी वाइज है। तो न्यू टायर्स हैं। तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। तो इंजन कंडीशन आप देख सकते हैं, स्क्रीन के सामने है। तो इसकी जो डिमांड और जो ओनर का नंबर है वीडियो के में बता दूंगा, उनसे रब्ता कर लें और मज़ीद डिटेल्स जो हैं वो आप ले सकते हैं।